अस्सलाम वालेकुम जी। तो ये है इस्लामाबाद। आपने तो इस्लामाबाद देखा होगा कि बड़ी बड़ी इमारतें हैं, हर एक चीज़ वहाँ पे मौजूद है। लेकिन इस्लामाबाद में ऐसी जगह आपने नहीं देखी होगी कि आपको यहाँ पे डर भी लगता होगा कि यार ये तो बहुत जंगल है, घने जंगल है, कुछ नहीं दिखाई दे रहा है आपको, कोई इमारत, कोई घर, कोई चीज़ भी दिखाई नहीं दे रही है आपको, सिर्फ जंगल ही जंगल है। और जंगल के बीचों बीच एक छोटा सा रास्ता जाता है। तो ये है इस्लामाबाद। या एग्जैक्टली।